ब्रेक वैसा वाला चीज़ है, बहुत रिक्शी होता है, इसमें बहुत सारी दिक्कतें आ सकती है, इसलिए टाइम पे इसको बदलना ज़रूरी होता है। हेलो दोस्तों, यह है TVS अपाची RTR 180 cc है। इसमें प्रॉब्लम है कि इसका पीछे का ब्रेक जो है बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। आप देख सकते हैं, तो दबाया हम इतना दब दिया है, इसका पिछला ब्रेक शूज है पूरा कटा हुआ है, थोड़ा सा भी ब्रेक लग नहीं रहा है। तो ब्रेक ख़राब होने के बाद चलते चलते बहुत ही ज़्यादा रिक्सी वाला प्रॉब्लम हो जाता है। तो हम सबसे पहले इस प्लास्टिक को हटाएंगे यहाँ से और आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं ये जो है इसका ये ब्रेक शू है, तो ये चक्का पूरा जाम किया हुआ था, तो हमने इसको थोड़ा सा फ्री किया है। तो आप देख सकते हैं, अब हम इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें क्या परेशानी है। और ब्रेक ऐसा चीज़ है कि बहुत ही ज़रूरी चीज़ होता है, और जो इसमें दिक्कत होता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कि गाड़ी का चक्का जाम हो गया था, तो उनको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा था, और फिर वो आ गए हैं लेके जो है डिस बॉकेट को हम खोलेंगे। इसको खोलने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ चक्का वाला जो बोल्ट है 22 नंबर का, उसे हमें खोलना है। चलिए खोल के आपको दिखाते हैं। तो फाइनली जो है हमारा चक्का वाला बोल्ट जो खुल चुका है। अब हम इसको ऊपर करते हैं। चलिए, ये आ गया है। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है इसका डिस्क पैड। तो अब इसमें देख सकते हैं कितना ज़्यादा कटा हुआ था, ये ऐसे ही निकल गया, ये बिल्कुल प्लेन हो गया है। अब देख सकते हैं कितना कटा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा बहुत सारी दिक्कतें आ सकती है, इसलिए टाइम पे इसको बदलना ज़रूरी होता है। तो फाइनली जो हमारा डिस्क पैड वो खुल चुका है, और ये आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कट गया था इस साइड से। तो अभी हम इसमें नया डिस्क पैड लगाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं कि हमें कैसा ब्रेक लगता है और ब्रेक अच्छा बनता है या नहीं बनता। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे पास, ये सही है। चलिए अब लगाते हैं और आपको दिखाते हैं। फ्रेंड्स, ये जो है ये इसको थोड़ा सा इसे नीचे दाबना पड़ेगा, क्योंकि इसमें नया ब्रेक शू है, तो यहाँ पर जगह नहीं मिलेगा, इसलिए इसको थोड़ा सा नीचे दबाना है। और ये रहा हमारा ब्रेक शू, बस इस तरह से इसमें लगाना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बस इस तरह से ये ब्रेक शू लगेगा। और इसमें ये है एलंकी वाला 5 नंबर एलंकी का बोल्ट है इसमें, जो कि यहाँ पर लगेगा। ये तो ये 5 नंबर एलंकी की मदद से हम इसको टाइट करेंगे। फाइनली ये हमारा टाइट हो चुका है। अब लगाते हैं चक्का के अंदर, अब फिट करके आपको दिखाते हैं। और एक इसके अंदर ये रहता है ताकि इसमें धूल मिट्टी ना जाए, ताकि गुना ख़राब ना हो, तो इसकी सेफ्टी के लिए ये देता है। तो फाइनली हमने चक्का का ग्रीसिंग कर लिया है। अब हम इसमें ये लगाएंगे ब्रेक शू। तो फाइनली ये जो है हमारा डिस्क पैड जो है वो लग चुका है। अब हम इसका ब्रेक बनाएंगे, थोड़ा सा एयर वगैरह निकालना पड़ेगा, और हम अब चक्का को कर देते हैं टाइट, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पहले ये बहुत ही ज़्यादा दब जाता था, अब ये दब नहीं रहा है। अब देख रहे हैं कितना हल्का हो गया है, बहुत ही अच्छा ब्रेक हो गया है। इसमें मोबाइल सही है, अब चक्का नच गया और ये ब्रेक लग गया हमारा। अब ब्रेक बिल्कुल भी सही है। तो फ्रेंड्स, इसका ब्रेक जो है एकदम कम्प्लीटली लग चुका है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय।